इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका प्लग इन करता हूँ मैं, तो ये फ्रंट के ऊपर इसकी चार्जिंग लाइट ऑन नहीं हो रही। ये पावर वाला बटन पुश करता हूँ तो ये बिल्कुल डेड कंडीशन है, किसी किस्म की कोई पावर जो है ना वो ऑन नहीं हो रही। तो यही प्रॉब्लम आ रही है इसको। चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। उसके लिए इसको ओपन करना पड़ेगा। तो बिस्मिल्लाह, इसको सबसे पहले ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी दोस्तों, अल्लाह के फजल और उसके करम से आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूँ। ये डेल का लैपटॉप है, डेल इंस्पायरन 1545 मॉडल नंबर है इसका। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका प्लग इन करता हूँ मैं, तो ये फ्रंट के ऊपर इसकी चार्जिंग लाइट ऑन नहीं हो रही। ये पावर वाला बटन पुश करता हूँ तो ये बिल्कुल डेड कंडीशन है, किसी किस्म की कोई पावर जो है ना वो ऑन नहीं हो रही। तो यही प्रॉब्लम आ रही है इसको। चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। उसके लिए इसको ओपन करना पड़ेगा। तो बिस्मिल्लाह, इसको सबसे पहले ओपन कर लेंगे। ये बैक कवर है इसका, ठीक है। उसके बाद ये बैटरी है इसकी, ये उतार लेंगे। बिस्मिल्लाह। अभी ये जितने भी इसके स्क्रू लगे हुए हैं, ये स्क्रू वगैरह इसके ओपन कर लेंगे। ठीक है, लेकिन उससे पहले आपने ये इसकी जो रैम है, बिस्मिल्लाह, ये रैम चेक कर लेनी है। ये कार्बन आया हुआ रैम को, ठीक है, चेक कर लें। रैम को कार्बन आया हुआ है, तो रैम की सफाई करके पहले इसको तो देख लेंगे। पहले जी ये रैम इसकी साफ़ हो गई है, ठीक है। तो अब इसको ज़रा लगाते हैं। बिस्मिल्लाह। ये चार्जर्स का प्लग इन की है, लेकिन ये फ्रंट के ऊपर इसकी लाइट ऑन नहीं हो रही। लेकिन ये चेक करते हैं। अभी ये पावर वाला बटन पुश करता हूँ मैं। सेम कंडीशन है, नहीं ऑन हो रहा, ठीक है। कोई लाइट भी नहीं ऑन हो रही। तो चलें अब इसको ओपन कर लेते हैं। कंप्लीट स्क्रीन इसके ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाह जी, स्क्रीन ओपन हो गए हैं इसके। अब ये कीबोर्ड ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाह। नीचे अभी ये सी पैनल ओपन कर लेंगे इसका। स्क्रीन ओपन कर लेंगे सी पैनल के भी। बिस्मिल्लाह। नीचे ये सी पैनल ओपन हो गया इसका। ये बोर्ड आ गया हमारे सामने बाहर, ठीक है। तो इसकी सप्लाई चेक कर लेंगे अब कि सप्लाई बन रही है या नहीं बन रही। उसके लिए मदरबोर्ड बाहर निकाल लेंगे पहले सारा। बिस्मिल्लाह जी, ये मदरबोर्ड आ गया बाहर, ठीक है। तो ये इसका सीमोस है, सीमोस निकाल लेंगे बाहर पहले। बिस्मिल्लाह। अभी इसको चार्जर वगैरह लगा के वोल्टेज चेक करते हैं। बिस्मिल्लाह लीजिए, सीमोस उतार दिया इसका, तो ये फैक्ट्री रीसेट हो गया है। अभी ये चार्जर करते हैं इसका प्लग इन। बिस्मिल्लाह। नीचे चेक करें, लाइट इसकी ऑन हो गई है, प्रोसेसर भी इसका हीटअप होने लग पड़ा है, ठीक है। तो ये मेरे ख्याल से सीमोस का प्रॉब्लम था। सीमोस हमने इसका रीसेट की है। तो अभी इसको केसिंग के अंदर लगा के तो इसका डिस्प्ले चेक कर लेंगे पहले। बिस्मिल्लाह लीजिए, पैक किया है इसको, फिटिंग की है। तो अभी ये चार्जर इसका करते हैं प्लग इन। बिस्मिल्लाह। चार्जर प्लग इन किया है, चेक करें इसकी लाइट ऑन हो गई है, फ़ैन भी ऑन हो गया है। तो डिस्प्ले चेक कर लेते हैं इसका। ले चेक करेंगे, डिस्प्ले भी इसका आ गया है। तो ये सीमोस का ही प्रॉब्लम निकला इसका। अभी सीमोस से इसको दोबारा जो है ना वो दूसरा लगा लेंगे, न्यू वाला, और इसको मुकम्मल कंप्लीट पैक करके उसकी विंडो वगैरह जो है ना वो रन करके इंशाल्लाह आपको चेक करवाता हूँ मैं, ठीक है। जी बिस्मिल्लाह, ये पैक किया है, तो चेक करें इसकी विंडो वगैरह ऑन हो रही है। ये मुकम्मल विंडोज़ की रन हो गई है, तो बिल्कुल ओके हो गया। आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।